والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل ومن يسلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شانئك هو الأبتر أو كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وَتُوَكِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا
واجب الاحترام اللہ احکم الحاکمین دی حمد و ثنا دے بعد بے شمار لا تعداد درود و سلام امام الانبیاء امام کائنات آخر الزمان پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ پیار محبت نال اور بلند آواز نال کہو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی دی صاحبو اور عزیز ساتھیو اج دا عنوان موضوع کچھ اور سی موضوع دی تیاری پہچان الہی اللہ دی پہچان دے حوالے نال میں بیان کرنا سی لیکن وقت حاضرہ دے اندر گستاخیاں اور بے ادبیاں کرنے والے لوگ نبی کائنات علی صلات و سلام دے زندگی پاک تے انگلیاں اٹھانے والے بد نصیب مرد اور بد نصیب عورتاں اس دنیا تے اجے بھی موجود نے موضوع حرمت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس عنوان تے انشاءاللہ میں چند باتاں تواڈے سامنے گوش گزار کراں گا حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا مطلب کی ہے نعرے اسی سنے نے اور نعرے اسی لگانے بھی ہاں الحمدللہ کہ حرمت رسول پر جان بھی قربان ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اے نعرہ اسی بلند کرنے بھی ہاں اور نعرہ اے اسی سننے بھی ہاں کیونکہ ہر مسلمان ہر مومن بندہ نبی کائنات علیہ السلام نال پیار کردا ہے محبت کردا ہے ہر بندہ ہر مسلمان مرد و عورت اپنے دل اندر ایک جذبہ رکھ دے کہ نبی کائنات علیہ الصلات و السلام دی گستاخی اور بے ادبی سانو برداشت نہیں جڑا نبی دی حرمت کرے گا گستاخی کرے گا او دے نال ساڈی جنگے اور او دے نال ساڈا کوئی سلام دعا نہیں او ظالم اے اونوں قتل کیتا جائے اونوں دنیا تے رہن دا حق نہیں حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا مطلب کہ نبی کائنات نبی رحمت اور امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی صحیح معنی اندر عزت کیتی جائے توقیر کیتی جائے ادب کیتا جائے احترام کیتا جائے حرمت دا مطلب ہے تو الحمدللہ ہر مسلمان بندہ نبی دا ادب کردا ہے نبی دا احترام کردا ہے اور شان بیان کردا ہے شان سندا بھی ہے اور مندا بھی ہے تو آئیے
अल्लाह ताला नू भी अपने महबूब नबी दी हुरमत और गुस्ताखी अल्लाह नू बर्दाश्त नहीं कि जड़ा बंदा नबी पाक अली सलातो वसलाम दी गुस्ताखी करदा ना तो रब नू भी ये बात बर्दाश्त नहीं। तो जदो रब नू बर्दाश्त नहीं तो असी नबी पाक अली सलाम दे उम्मतियां सानू भी नबी दी गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं। ए पिछले दिनों इंडिया दे अंदर बेहया किस्म दी औरत, अवारा औरत, उन्हें जनाब नबी कायनात अली सलातो व सलाम दे बारे ऐसे अल्फाज, गलीज अल्फाज इस्तेमाल किए कि जड़े मैं इस मिंबर ते खड़ के तुहानू दस नहीं सकता। ऐसे गंदे अल्फाज नबी पाक दे बारे उन्हें इस्तेमाल किए ने, गुस्ताखी की बहुत बड़ी, बहुत बड़ी उन्हें जनाब जसारत की है। दुआ करो अल्लाह ताला ऐसे गुस्ताखानू इबरतनाक बना दे, अल्लाह इबरतनाक मौत दे, इबरतनाक सजा दे कि लोग एदे तो सबक हासिल करन कि आइंदा तो कोई नबी पाक दी गुस्ताखी करे ना। आई अल्लाह दा कुरान, अल्लाह जुल जलाल ऐलान फरमारा ने फरमाया ए प्यारे नबी जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी ऐलान फरमा दियो। आ देखना अल्लाह ताला नू नबी पाक दी जर्रा बराबर गुस्ताखी ते बेअदबी वाले अल्फाज भावें वह कुरान दे अंदर होन ते लोग कुफार या मुशरक गैर मुसलम ओनो नबी पाक अली सलातो व सलाम दे बारे वो अल्फाज इस्तेमाल करके बेअदबी करन या मजाक करन, ठट्ठा करन, रब नू वो अल्फाज भी जड़ा ना जी गवारा नहीं, रब अल्फाज तब्दील कर देवे। किथे लिखे है फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राइना वक़ूलू ज़ुर्ना। नबी पाक अली सलातो व सलाम अपने जान निसारा नू बिठा लेंदे, अपने सहाबा इकराम रिजवानुल्ला अलैहिम अजमाइन नू बिठा लेंदे, इंज सारे सहाबा बैठ जांदे मेरे पाक पैगंबर अली सलातो व सलाम मसाइल ते गुफ्तगू फरमांदे। नबी पाक अली सलाम अपने सहाबा नू मसले समझांदे, दरसे कुरान हदीस मेरे पैगंबर दें दे ते बयान करदे आ करदे आ किसी सहाबी नू मेरे पैगंबर अली सलातो व सलाम दा मसला बयान किया समझ ना आंदा, किसी सहाबी नू अगर मसला समझ ना आंदा ते सहाबा बोल के कह दें दे फरमाया राइना राइना। ये सुने दोबारा रिपीट करे आजे ऐ मसला तुसी दसे है लेकिन सानू समझ नहीं आई, सुने दोबारा जरा इरशाद फरमाया जे राइना, सोने जरा दोबारा दसिया जे सानू समझाया जे। मेरे पैगंबर अली सलातो व सलाम दोबारा इरशाद फरमा दें दे, नबी पाक अली सलाम दोबारा मसला बतला दें दे। सियाबा चलो तुहानू नहीं समझ आई ते हुन दोबारा मैं दस छड़ना वा, जरा तवज्जो करके सुन लिया जे। नबी पाक अली सलाम दोबारा मसला बयान कर दें दे, सहाबा नू समझ आ जाया कर दे राइना राइना ए अल्फाज बोलिया कर दे, मतलब के सोने दोबारा दसिया जे, दोबारा मसला इरशाद फरमाया जे। ते इन्ना कुफार ने इन्ना गैर मुसलमान ने मेरे
पैगंबर अलैहि सलातो व सलाम नाल ठट्ठा करना शुरू कर देता है, मजाक करना शुरू कर देता है। राय ना इस अल्फाज नो इना जरा खिंच के पढ़ना शुरू कर देता कि आंदे राईना राईना, एदा मतलब है बकरियां दे चरवाए, ऐ बकरियां दे चरवाए। मेरे पैगंबर अली सलात इना काफरा ने गैर मुसलमान ने नबी पाक अली सलाम दे बेअदबी करना चाहे, गुस्ताखी करना चाहे, इना मजाक बना लिया, इना ठट्ठा बना लिया मेरे पैगंबर अली सलातो वसलाम दे नाल। सहाबां दे सन रा इना सोने दोबारा दसिया जे काफरां ने जरा लफज नू खिंच के पढ़ना शुरू किया राईना। अल्लाह अकबर अल्लाह, वैसे ते बकरियां मेरे पैगंबर ने चराइया, इना मजाक बनाया, इना ठट्ठा बना लिया है। अर्श वाले रब ने इना दा ए मजाक ते ठट्ठा देखिया ते सुनिया। अल्लाह जलाल वाली कराम ने जिब्राईल अली सलातो व सलाम नु मुखातब कर लिया, फरमाया जिब्राईल जी जी रब्बे जलील की आर्डर की हुकम है। फरमाया कुरान दे अंदर ए अल्फाज ने ना के राईना राईना, जी अल्लाह सोनिया है ने फरमाया इना काफरा ने मेरे आका अली सलातो व सलाम नाल मजाक करना शुरू कर दिता, ठट्ठा करना शुरू कर दिता है। इस अल्फाज नू तरोड़ मरोड़ के इना पढ़ना शुरू कर दिता राईना। इहदे अंदर मेरे नबी दी गुस्ताखी दी झलक मैनू महसूस हुंदी है, इहदे अंदर मेरे पैगंबर अली सलातो व सलाम दे बेअदबी महसूस हो रही है। फरमाया जिब्राईल जाओ ना अज तो बाद मेरे नबी नू बतला दियो, वो अपने सहाबा नू दस देन कि राय ना नहीं कहना बल्कि कहना उन्ज़ुरना। माना के सोने दोबारा दसिया जे ते उन सुरना दा मतलब ए वे सोने साडा ख्याल करो, जरा देखे आजे, जरा साडे वल वेखे आजे, तके आजे, गौर करे आजे। मतलब की एदा भी कोई माना मफहूम है कि सोने सानू दोबारा मसला समझाया जे। ओ सोने गल सुनो, अल्लाह सुल जलाल ने अपने नबी नू मुतनबे कर दिता सोने, सहाबा नू कह दे और राय ना ना क्या जे, क्योंकि इहदे अंदर मेरे नबी दी बेअदबी है। इहदे अंदर काफर जनाब इस अल्फाज नू मरोड़ के पढ़ना शुरू कर दिता है, जिस अल्फाज दे अंदर गुस्ताखी होए बेअदबी दी झलक महसूस होए, मैं रब नू ओ वारा, मैं अल्लाह नू ओ बर्दाश्त नहीं कि जिहदे अंदर मेरे पैगंबर दी बेअदबी कीती जाए, जिस लफज नू सामने रख के ते मेरे नबी दी बेअदबी होए, मेरे पैगंबर दी गुस्ताखी होए। सोनिया अज दे बाद इन्हां नू क्यों ये अल्फाज ना बोलन। अल्लाहु अकबर अल्लाह, ये मेरे अल्लाह नू प्यार अपने नबी अली सलातो व सलाम नाल है, मुहब्बत पाक पैगंबर अली सलातो व सलाम दे नाल है। आइए जरा गौर करना, अल्लाह जर्रा बराबर भी अपने पैगंबर दी गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं कर दे। अल्लाह ने मुहब्बत दी इंतहा कर दी अपने नबी दे नाल, अपने यार पैगंबर मुहम्मद मुस्तफा अली सलातो व सलाम दे नाल। कोई बेअदबी करे, जर्रा बराबर गुस्ताखी करे, अल्लाह सुल जलाल वाली कराम नू ओ वारा नहीं, बर्दाश्त नहीं। आइए जरा गौर करना, मेरे पाक पैगंबर अली सलातो व सलाम दे लोगां काफरां ने बेअदबियां कीतियां, गुस्ताखियां कीतियां ने, अल्लाह जुल जलाल मेरे नबी दे जनाब किसे मकाम ते नहीं कलियां छोड़िया। कदम कदम ते अल्लाह ने नुसरत फरमाई, कदम कदम ते अल्लाह ने मदद फरमाई है, और मेरे पैगंबर दी इज्जत तौकीर दी अल्लाह ने हिफाजत फरमाई है। करना पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा दे अंदर। वक्त काफ़ी गुजरिया, टाइम गुजरिया है। एक दिन मेरे पाक पैगंबर सलातो वसलाम ने एंज अपने सारे इन्हां इलाके वालिया जमा कर लिया, मक्के वालिया जमा कर लिया। चौधरी भी आए ने, सरदार भी आए ने, जनाब बड़े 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 पगां वाले भी आए ने। मेरे पाक पैगंबर सलातो वसलाम दे सामने आके बैठ गए। ये अंदर मेरे नबी का शरीका मौजूद है, इन इस मजलस अंदर मेरे पैगंबर दे चाचे मौजूद ने, पाक पैगंबर सलातो वसलाम दे रिश्तेदार मौजूद, गैर रिश्तेदार भी इस मजलस अंदर मौजूद ने। मेरे पैगंबर सलाम नू इन्ना मक्के वालिया ने गल की, मुहम्मद कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ जी, की कहना चाहते आंदे ने मुहम्मद अली सलाम सानू इत्थे जमा कीता ही, सानू इकट्ठा कीता ही, खैर है की कहना चाहना, असी तेरी गल मान के आ गए हाँ, हुण जल्दी दस कहना की चाहना है। ते पाक पैगंबर अली सलाम फरमाते ने, मक्के वाले हो ए मेरे रिश्तेदारों, अजीजो ते रिश्तेदारों गल सुनो ना, मैं थोड़े अंदर अरसा गुजारे है, जिंदगी का अरसा गुजारे है, ये दसो ना मैनू सच्चा पाया जे झूठा पाया जे। हल वजह तुमूनी सादिकन औ काज़िबा, इना अरसा जो गुजारे है ये दसो मैनू सच्चियां जो पाया जे या झूठियां जो पाया जे। पाक पैगंबर अली सलातो व सलाम ने अपने आप नू पेश कीता अल्लाह अल्लाह, ते मक्के वाले बोल के आंदे ने मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, असी तेनू जदों भी पाया ते सच्चियां जो पाया है। गैरा ने भी गवाही दे दी इस मकाम ते के मुहम्मद सच्चा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तू सच्चा है, जदों भी असी तेनू मिले हाँ पाया है ते असी सच्चियां जो पाया है। ते अगली गल आका अली सलाम फरमांदे ने, मैनू तुसी सच्चियां जो पाया जे फिर गल सुन लो, ला इलाहा इल्लल्लाह। सारिया नू पुछ दस करके ना वो सच्चा पाया जे, जी सच्चा पाया है तो फिर गल मान लो, मैं अपनी गल नहीं करता, अल्लाह दा भेजिया मैं नबी हाँ, लिहाजा तुसी इस बात दा इकरार कर लो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये पढ़ लोगे अल्लाह कामयाबी दे देगा, अल्लाह कामयाबी अता कर देगा। जदों कलमे की दावत आई, जदों कलमे की दावत मेरे पैगंबर अली सलाम ने दी, सारे जेड़े आ हुण थोड़ी देर पहले आंदे सन कि तू सच्चा है, तू अमानतदार है, तू अमीन है, तू सच्चा है, ते ना जदों कलमा सुने आना कि भाई कलमा पढ़न की दावत दे रहे है, सारे जनाब दुश्मन बन गए, सारे वैरी बन गए ने, इन्हें जनाब तरह तरह दियाँ गल्लां करनियाँ शुरू कर दितियाँ। कोई किंज दी गल करदा, कोई चाचा उठ के कोई गल करदा, कोई चाचा उठ के कोई बात करदा, कोई किस तरह की गल करदा, गुस्ताखी करी जा रहे ने, बेअदबी मेरे पैगंबर अली सलाम दी कीती जा रहे ने। एक चाचा उठा एदा नाम अबू लहाब, इन्हें जनाब असलों ही जनाब हद क्रॉस कर दी है, आंदा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरा हाथ टूट जाए नाउज़ु बिल्लाह, तू तबाह हो जाए माज़ल्लाह। मेरे पाक पैगंबर ने सलातो वसलाम दे हाथों पाकों ते ने अटैक कर दिता है, नबी पाक अली सलातो वसलाम बड़े ही परेशान हो जाते ने, बड़े ही गम सदा हो जाते ने, गुस्ताखी दी इंतहा कर दीती है इन्हां चाचियां ने, इन्हां मक्के वालियां ने। पाक पैगंबर सलातो व सलाम खामोश होके बैठ गए कि चाचे ने इतनी बड़ी गल कर दीती है, मेरे पाक पैगंबर सलातो व सलाम खामोश ने अजे कोई बात नहीं अरशाद फरमाई। अरशा तो आवाज आई, सोनिया चाचे ने गुस्ताखियां ते बेअदबियां कर दीतियां ने, तुसी परेशान ना होवो, तुहाडी
परेशानी मैं रब आप ही हल कर छड़ांगा। एक गुस्ताखी वाले ने अल्फाज बोले ने मैं आप ही एदा जवाब दे लेना वा। इन्हें किवें जसारत कीती है, इन्हें किवें जुर्रत कीती है, तुहाडे हाथ ते अटैक कर दिता है। सोने परेशान ना हो, अल्लाह सुल जलाले वाली कराम ने ए चचा अबू लाब नू जवाब दिता। पता की फरमाया, अल्लाह अकबर, अल्लाह देखना, अल्लाह ने पूरी सूरत कुरान दी मेरे मुहम्मद ते नाजल फरमाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे नबी दी गुस्ताखी ते बेअदबी रब नो बर्दाश्त नहीं। आइए गौर करना, रब की फरमारा ने फरमाया तब्बत यदा अबी लहब व तब। अबू लाब सुन ले, तू मेरे नबी अली सलात तो सलाम दी गुस्ताखी करना, बेअदबी करना, जरा ध्यान नाल सुन। फरमाया तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अगना अनहु मालुहु व मा कसब सयसला नारन ज़ात लहब व मरातुहु हम्मालतल हतब फी जीदिहा हबल मिन मसद। अल्लाह सुल चलाने वाली कराम ने जवाब दे दिता है, फरमाया ओ जालिम मेरे नबी दी गुस्ताखी करना पिया, मेरे नबी दे हाथ ते अटैक कर दिता है, मैं तेरे दोनों हाथ खत्म कर देंगा, तोड़ देंगा, तेनू तबाह कर देंगा, मालो मनाल खत्म कर देंगा। मेरे नबी दे बारे गलत अल्फाज इस्तेमाल ना करें, मेरे नबी दे बारे गुस्ताखी वाले जुमले ना बोले। अल्लाह फरमांदे ने तब्बत यदा अबी लहब व तब। ए अबू लाब ने गुस्ताखी की थी, रब ने कुरान बनाया, मेरे पैगंबर अली सलात व सलाम ते नाजल फरमाया, उन क़यामत दियाँ दीवारा तक लोग कुरान पढ़ते रहनगे और अबू लाब ते लानता पाते रहनगे। क्यों? इन्हें मेरे पैगंबर की बेअदबी की थी है, इन्हें मेरे पाक पैगंबर अली सलात व सलाम की गुस्ताखी की थी है। अल्लाह अकबर, अल्लाह, आइए जरा गौर करना। ये अबू लाब सी ते जिन्हों अल्लाह ने कुरान की सूरत नाजल करके जवाब दे दिता कि वह गुस्ताखा ते बेअदबा ते मैं तेनों खत्म कर देना, तबाह कर देना, तेरा करबार मुका छड़ना, क्योंकि तू मेरे पैगंबर दा गुस्ताख ते बेअदब है। अल्लाह अल्लाह, आइए एक और मुकाम सुनना। अल्लाह जुलजलाल वाली कराम मेरे पैगंबर अली सलात व सलाम ते ना कुछ दिन वही दा आना बंद हो गया, वही दा आना बंद हो गया, जिब्राइल अमीन ना आ सके ते लोगां गल्लां करनियां शुरू कर दितियां, काफरां ने बातां करनियां शुरू कर दितियां ने, ऐसे अल्फाज बोलने शुरू कर दिते कि नबी पाक अली सलात व सलाम दी जिहदे अंदर बेअदबी ते गुस्ताखी होए, काफरां ते मुशरका औरत भी बोली कि इहदा रब इहदे नाल नाराज़ हो गया, इस वास्ते जिब्राइल अमीन नहीं आए, इस वास्ते फरिश्ता वही लैके नहीं आउंदा, इधर रब नू छोड़ गया। अस्तगफिरुल्लाह माज़ल्लाह, मेरे पैगंबर अली सलाम खमोश ने, अल्लाह ने कुरान बनाया, रब फरमांदे ने ओए अपनिया जबाना नू लगाम दो, अपनिया जबाना नू बंद कर लो, मेरे नबी दे बारे ऐसी गली जबान इस्तेमाल ना करो। मैं अपने नबी नू छड़िया नहीं, अपने नबी नू नहीं छड़िया। फरमाया वज़ु वल्लैले इज़ा सजा मा वद्दा का रब्बू का वमा कला वलल आखिरतु खैरुल्लक मिनल औला। अल्लाह सुल चलाने वाली कराम अपने नबी ते कुरान नाजल फरमा रहे ने ते रब ने आप फरमा दिता, फरमाया ए तुहानू आंदे ने तुहानू परेशान करना चाहते ने कि तेरा रब तेनू छड़ गया, नाराज़ हो गया, माशाल्लाह, नहीं नहीं सोने, मैं ना तेनू छड़िया ना मैं तेरे नाल नाराज़ होया वा। मा वद्दा का रब का व मा कला, मैं ना छड़िया ते ना मैं नाराज़ होया वा। अल्लाह अकबर, अल्लाह ने ए
ਇਹਨਾਂ ਬੇਈਮਾਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਬੇਅਦਬਾਂ ਦੇ ਜਨਾਬ ਜ਼ਮਾਨਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰੇਗਾ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਦੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕਰੇਗਾ, ਉਹ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋ ਕੇ ਰਹਿ ਜਾਏਗਾ, ਉਹ ਬਦਬਖਤ ਜ਼ਲੀਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਗੁਸਤਾਖ ਰਸੂਲ ਹੋਏ ਉਹਦਾ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਰਹਿਣ ਦਾ ਕੋਈ ਹੱਕ, ਉਹਦਾ ਰਹਿਣ ਦਾ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਕੋਈ ਹੱਕ ਨਹੀਂ। ਆਓ ਨਾ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਦੀਆਂ ਨੁਸਰਤਾਂ 'ਤੇ ਮਦਦਾਂ ਫਰਮਾਈਆਂ ਨੇ। ਕਿਸੇ ਮੁਕਾਮ 'ਤੇ ਵੀ ਅੱਲਾ ਨੇ ਬੇਯਾਰੋ ਮਦਦਗਾਰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਛੋੜਿਆ। ਪਾਕ ਨਬੀ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਜਦੋਂ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦਾ ਆਖਰੀ ਬੇਟਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਕਹਿ ਨਾ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੂੰ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ, ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਚਲੇ ਗਏ, ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਰੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਅੱਖਾਂ 'ਚੋਂ ਆਂਸੂ ਬਹਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੂੰ ਬੇਟੇ ਦੀ ਜੁਦਾਈ ਦਾ ਬੜਾ ਗਮ, ਬੜੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੈ। ਇਹ ਮੌਕਾ ਵੇਖਿਆ ਇਹਨਾਂ ਕੁਫਾਰੇ ਮੱਕਾ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਬੜੇ ਸਰਦਾਰਾਂ ਕਾਫਰਾਂ ਨੇ ਮੌਕਾ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਇਹਦਾ ਬੇਟਾ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ। ਪਹਿਲੇ ਦੋ ਬੇਟੇ ਸਨ, ਉਹ ਵੀ ਫੌਤ ਹੋ ਗਏ, ਅਬੁਲ ਕਾਸਮ ਅਬਦੁੱਲਾ ਤੈਯਬ ਤਾਹਿਰ, ਔਰ ਤੀਸਰੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ। ਤਿੰਨੋ ਹੀ ਬੇਟੇ ਫੌਤ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਇਹਨੂੰ ਬੜੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਬੇਟਾ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਗੱਲ ਬਣਾਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਨਾਬ, ਪ੍ਰੋਪੋਗੰਡਾ ਬਣਾ ਲਿਆ ਕਿ ਆਓ ਜਾ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਆ ਬੜੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਮਸੀਹ ਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰੀਏ, ਮਸੀਹ ਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰੀਏ। ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਆਣ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਫੌਤ ਹੋ ਗਏ, ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿ, ਇਹ ਬੇਟਾ ਤੇਰਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਵੀ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਤੇਰੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਹੀ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਬੇਟੀਆਂ ਤੇ ਅਗਲੇ ਘਰ ਦੀਆਂ ਪਰਾਉਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਬੇਟਿਆਂ ਨਾਲ ਬਾਪ ਦਾ ਨਾਮ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਬੇਟੇ ਹੋਣ 'ਤੇ ਬਾਪ ਦਾ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਨਾਮ ਬਾਕੀ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਐ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਤੂੰ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਵੇ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਚਲਾ ਗਿਆ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਪਿੱਛੇ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗਾ, ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਤੂੰ ਚਲਾ ਗਿਆ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਮਿੱਟ ਜਾਏਗਾ। ਮਾਜ਼ੱਲਾ ਅਸਤਗਫਿਰੁੱਲਾ, ਇਹ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੂੰ ਦੁਮ ਘਟਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਤੂੰ ਜਨਾਬ ਬੇਨਸਲਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਤੇਰੀ ਨਸਲ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਨਸਲ ਤੇਰੀ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਹੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਤੂੰ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਵੇ, ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਤੇਰੀ ਨਸਲ ਵੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਇਤਨੀ ਬੜੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਬੇਅਦਬੀ ਇੰਨੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਹਾਏ ਅੱਲਾ, ਅੱਲਾ ਸੁਲਜਲਾਲੇ ਵਾਲੀ ਕਰਾਮ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਗਮ ਸਦਾ ਨੇ। ਇੱਕ ਬੇਟੇ ਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੈ, ਬੇਟੇ ਦੀ ਜੁਦਾਈ ਦਾ ਗਮ ਹੈ, ਦੂਸਰਾ ਇੰਨਾ ਗੁਸਤਾਖਾਂ ਬੇਈਮਾਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਆਣ ਕੇ ਮਜ਼ੀਦ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਸੁਲਜਲਾਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਸੋਹਣਿਆ ਇਹਨਾਂ ਗੁਸਤਾਖਾਂ ਅਤੇ ਬੇਅਦਬਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦਿਲ 'ਤੇ ਲਾਉਣੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਗੁਸਤਾਖਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਮੈਂ ਰੱਬ ਆਪੇ ਹੀ ਦੇ ਛੱਡਣਾ ਵਾਂ। ਰੱਬ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇੰਨਾ ਆਤੈਨਾ ਕਲ ਕੌਸਰ, ਸੋਨਿਆ ਇਹ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ ਮਿਟ ਜਾਏਗਾ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੌਜ਼ੇ ਕੌਸਰ ਦਾ ਮਾਲਕ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਏ। ਹੌਜ਼ੇ ਕੌਸਰ ਖਤਮ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ। ਇੰਨਾ ਆਤੈਨਾ ਕਲ ਕੌਸਰ, ਅਸਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੌਜ਼ੇ ਕੌਸਰ ਦਾ ਮਾਲਕ ਤੇ ਵਾਰਸ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਫਸੱਲੀ ਲਿਰੱਬਿਕਾ ਵਨਹਰ, ਬਸ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਇਹ ਵੇ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਣਾ ਨਹੀਂ, ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹੋ, ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਿੰਦੇ ਰਹੋ। ਅਤੇ ਅਗਲੀ ਗੱਲ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਰਹਿ ਗਈ ਜਿਹਨਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਇਹ ਵੇ, ਇੰਨਾ
शानी अकाहू वल अबतर। ये तुहानू कह रहे हैं कि तुहाडा नाम मिट जाएगा, ये तुहाडे बारे कह रहे हैं कि तुहाडी नस्ल खत्म हो जाएगी। माज अल्लाह फरमाया इन शानी अकाहू वल अबतर, सोने तुहाडा नाम ते रहिंदी दुनिया तक क्यामत दियां दीवारां तक मैं रब ने चमका दिता। तुहाडे दुश्मनां दे नाम मैं रब ने उंजी दुनिया तो मुका छड़ने ने। तुहाडा नाम चमकदा रहेगा, तुहाडे दुश्मनां दे नाम मैं रब उंजी मुका छड्डांगा। इन्ना शानी अकाहू वल अबतर। ओए मोमनो अपने नबी दी इज्जत कर लो, ओए मोमनो अपने नबी दा एहतराम कर लो। हर मुसलमान दे दिल अंदर जज्बा होना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ने मोमना नु मुखातब करके फरमाया ले तो मैनू बिल्लाह व रसूली वातु अज़रु वातु वक्रु वातु सब्बे हो बकरतं व असीला। अल्लाह सुलचलाल वाली कराम ने फरमाया ईमान वाले वो ते मेरे पैगंबर दा अदब करते ने, ईमान वाले मेरे नबी दा एहतराम करते ने, इज्जत करते ने। अल्लाह ओहो ही गुस्ताखियां बेअदबियां करते ने जालम, जड़े कुरान ते ईमान यकीन नहीं रखते, नबी दी हदीस ते ईमान ते यकीन नहीं रखते। गैर मुसलम मेरे पाक पैगंबर अली सलात व सलाम की तोहीन करता पिया, बेइज्जती कर रहा, गुस्ताखी करदा पिया। पिछले दिनों ये जड़ा इंडिया के अंदर जालमा बेहया बेगैरत औरत ने मेरे पाक पैगंबर अली सलातो व सलाम दी बेअदबी की थी, गुस्ताखी की थी, ये ऐसे अल्फाज बोले तौबा अल्लाह मेरी तौबा, बेअदबी ऐसी की थी। अल्लाह अकबर अल्लाह, मैं क्या नाम करा, क्या नाम दसा उदा, और उन्हें की बयान किया अपनी जबान चो, की अल्फाज अदा किए, बड़ी बेअदबी की थी, गुस्ताखी की थी। एक मर्द एक औरत इंडिया दे ने जड़े नबी दी गुस्ताखी की थी, ये अल्फाज ऐसे गलीज इस्तेमाल किए। मैं वक्त हुक्मरान शबाज शरीफ साहब ए मोदी सरकार तक पैगाम पहुंचाइए कि हाँ हाँ सानू हर चीज बर्दाश्त है, जो मर्जी कर लो, सानू गालियां दो बर्दाश्त है, साढ़े बड़िया बुरा कहो असा बर्दाश्त करांगे, आलम दीन दी गुस्ताखी करोगे ये बर्दाश्त हो जाएगी, किसी मुफ्ती दी गुस्ताखी करोगे ये भी बर्दाश्त कर लांगे। अगर सानू ईमान वाले मैं मुल्क पाकिस्तान दी पूरी आवाम नू ये पैगाम देना चाहना, ये मसला अहलुल हदीस दा नहीं, ये मसला वहाबियत दा नहीं, मसला देवबंद या बरेलवी दा नहीं, सोनिया मसला मुसलमान दा है, मुसलमान दी इज्जत दा है, मुसलमान दी गैरत दा है कि लोना ने गुस्ताखी इमाम अंबिया दी की थी। मैं कहना हर चीज बर्दाश्त है, अगर सानू बर्दाश्त नहीं तो मुहम्मद दी गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर नबी दी हुरमत वास्ते मैदान अमल अंदर निकलना पे निकलोगे, बोलो निकलोगे? हाँ हाँ, अपना जाती मसला होए कोई नहीं, असी दरगुजर करांगे, लेकिन नबी दा मसला, नबी दी इज्जत दा मसला जदों आएगा फिर असी जनाब घरां दे अंदर मकानां दे अंदर छुप करके नहीं बैठांगे। मैं इत्थे जनाब ये भी गल करां, हुक्मरानो चीनी बर्दाश्त जनाब महंगी करो बर्दाश्त हो जाएगी, क्यों बर्दाश्त हो जाएगा, महंगा कर लो जितना मर्जी, और पेट्रोल बर्दाश्त हो जाएगा, डीजल महंगा करो बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन नबी पाक दी गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं होएगी। अल्लाह ऐना जालम जिन्ना नबी दी गुस्ताखी की थी अल्लाह इबरतनाक सजा दे दे, अल्लाह इनू जलीलो रसुआ कर दे, इबरतनाक बना दे। अल्लाह अकबर अल्लाह, और सोने और रब ने ते नबी पाक अली सलात व सलाम दी इज्जत दा दिफा कीता, कुरान हकीम ने ऐलान फरमाया, अल्लाह फरमांदे ने बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, फरमाया व
وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى। अल्लाह सुल जलाल वाली कराम ने अपने नबी नू बड़ी असमत बख्शी है, मेरे पैगंबर नू बड़ा मकाम बख्शे आए, अल्लाह ने बड़िया इज्जतां नाल नवाजे मेरे पैगंबर अली सलाम नू। अल्लाह सुल जलाल ने मुहब्बत दी इंतहा कर दी अपने नबी नाल, ए सोने महबूबा जिवें तुसी कहंदे जाओगे मैं उवें तुहाडियां मानदा जावांगा। नबी दी इज्जत ते नबी दी तकीर देखना, रब ने फरमाया जिवें तुसी कहंदे जाओगे मैं उवें ही करदा जावांगा, मैं उवें ही मनदा जावांगा। वाला सौफा युअतीका रब्बुका फतरज़ा, सोनिया जिवें तुसी राजी होना है मैं तुहानू उंजी राजी करना है, मैं तुहानू राजी रखना है, तुहानू राजी ते खुश रखना है। वाला सौफा युअतीका रब्बुका फतरज़ा। अल्लाहु अकबर अल्लाह। आओ ना सुनियो मेरे पैगंबर अली सलातो वसलाम दे, फिर अल्लाह सुलझला ने अपना हक अदा किया है नबी दी मुहब्बत नाल, नबी नाल प्यार करन दा हक रब ने अखीर कर दी है। मेरे पाक पैगंबर अली सलाम अल्लाह दे सामने सजदे अंदर पैर ने ते रोंदे ने बै, कदे रकुए खड़े हो रकुए जाके रो रहा है, कदे पाक पैगंबर कयाम अंदर खड़े हो के आंसू बहा रहे ने। अल्लाह सुल जलाले वाली कराम ने अपने पाक नबी अली सलातो व सलाम वाल जिब्राईल अली सलाम भेजा, सोनिया परेशान ना होया जे की गल की वजह है अज इन्हें अखा चो आंसू बहा रहे हो। मेरे पाक पैगंबर ने सलाम नु रब फरमाया, सोनिया तुसी परेशान नहीं होना, तुहाडे चाचे ने एक हाथ ते अटैक किया सी, मैं रब ने कुरान की पूरी सूरत ओदे खिलाफ नाजल कर दी है। मक्के दे काफर ने तुहानू तुहाडे बारे गल की कि तेरा रब छड़ गया है, मैं पूरे सूरत सुहा तुहाडे ते नाजल कर दिते ते उन्हां दियां आवाज़ां नूं पस कर दिता है। ए सोनिया महबूबा इन्हां मक्के दे सरदारां ने गल कीती कि तेरे बेटे फौत हो गए ते दा नाम मिट जाएगा, सोनिया मैं पूरी सूरत अल कौसर नाजल कर दिती तुहाडे ते ते काफरां दे मूँह बंद कर दिते ने, ते सोनिया अज परेशान क्यों, अज इन्ने क्यों आंसू बहा रहे हो, अज ते कोई मक्के वालियां ने गल नहीं कीती, अज ते कोई नहीं बात की ना। अल्लाह दे नबी फरमाते ने सोने हाँ अज ते कोई गल नहीं, अज मेरा ते मेरे अल्लाह का ही मामला है। सोने की चाहते हो? अल्लाह दे नबी फरमाते ने अल्लाह सोने मैं हुन ये चाहना वा जेड़ी मेरी उम्मत इन्हां सारियां नू जन्नत अता कर छड़ी, जड़ी मेरी उम्मत है ना इन्होंने जन्नत का वारस बना देवी। अल्लाह अकबर अल्लाह। अल्लाह फरमाते ने प्यारे नबी जी परेशान ना होवो, तुसी ये गल करते हो ना फिर इन्होंने वास्ते तुसी दुआ करो, ये कुरान और सुन्नत दे पाबंद बन जान, क्यामत नू जिवें तुसी इन्हां दे बारे आखोगे मैं उवें ही रब कर छड्डांगा। इन्हां नू कहो कुरान और सुन्नत की तौकीर करन, इन्हां नू पैगाम दो के कुरान और सुन्नत की तौकीर ते इज्जत ते एहतराम करन, ते सोने क़यामत नू मैं तुहाडियां मानदा जावांगा। ए मेरे पैगंबर अली सलातो व सलाम दी इज्जत एहतराम मुहब्बत दी अखीर कीती मेरे अल्लाह ने अपने नबी दे नाल। अल्लाहु अकबर। सोने गुस्साखी ते बेअदबी वाले अल्फाज लोग बोलते ने मेरे पैगंबर दे बारे, चलो दुआ कर दिया करो अल्लाह ऐसे बदबख्तां नू जलील कर देवे, अल्लाह ऐसे बदबख्तां नू जलील और रुसवा कर छड्डे जड़े मेरे पैगंबर दे बारे बुरे अल्फाज बोलन। अल्लाह अकबर। ओ मेरा नबी ते बड़िया उचियां शाना वाला, मेरा नबी ते बड़िया अजमतां वाला है। अल्लाह अकबर। साहिब दिल ने बड़ी प्यारी गल की थी, एक आम दनावां दी गल पैरा सी होने सुन सुन के, कहंदे पानी पियो पुन के नाले मुर्शद फड़ो चुन चुन के,
कहंदे पानी पीओ पुन एको ही तो मुरशद असी चुन के फड़े है। अगर ओदिया ही ए जालम ते काफर मुशरक बेअदब बेअदबियां करन अल्लाह अकबर ए सानू गल वारे नहीं। कहंदे पानी पीओ पुन के नाले मुरशद फड़े ओ चुन चुन के असा चुन के जे मुरशद फड़िया असा चुन के जे मुरशद फड़िया जेदा सब नाल उच्चा सितारा आए इस जग विच मुरशद कामिल इस जग विच मुरशद कामिल सोना नबी मुहम्मद प्यारा आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ओ लोकी मुरशद फड़ दिन छोटे साडा छोटे नाल ते जोड़ नहीं लोकी मुरशद फड़ दिन छोटे साडा छोटे नाल ते जोड़ नहीं साडा मुरशद कमली वाला साडा मुरशद कमली वाला जिद जया जग विच होर नहीं। कुरान कह रहे हैं लोगो नबी पाक अली सलातो व सलाम दी इज्जत करो नबी दा अदब एहतराम करो और जिन्ना नबी दा अदब कीता एहतराम कीता रब ने असमतां ते शाना एनिया अता फरमाइया कि वह चल दे मक्के दी पथरेली जमीन ते ने अल्लाह उन्हां दे पैरां दी आवाज अरशे बरी ते जन्नत अंदर सुना रहे हैं। एक कौन ने नबी दे ताबेदार कौन ने नबी दे इज्जत करने वाले नबी दी तौकीर करने वाले नबी दा एहतराम करने वाले ए वो लोग ने जिन्होंने ऐ कुरान दी आयत ते अमल करके दिखाया ले तुमिनु बिल्लाहि व रसूलिही व तुअज़्ज़िरूहु व तुवक्किरूहु व तुसब्बिहूहु बुकरतं व असीला। ओए अल्लाह और उहदे रसूल ते ईमान ले आओ और नबी दी इज्जत करो नबी दी तौकीर करो नबी दा एहतराम करो और अल्लाह दियां तस्बीहां बयान करो तस्बीहात करो अल्लाह दियां हमदां बयान करो। अल्लाह ताला को दुआ है जो सुने हैं जो सुनाया है अल्लाह अमल दी तौफीक बख्शे और नबी दा सही माने अंदर अदब एहतराम करन दी अल्लाह तौफीक अनायत फरमाए। वमा तौफीक इल्ला बिल्लाह।